अभी फ्लाइंग का कोई सीन हो रहा है इधर, तो हम अभी इधर जा रहे हैं देखने के लिए कि भाई क्या सीन है। मुझे मेरा दोस्त मिल गया है। मेरा नाम सादिक मतूर है और मैं जीकी में सेकंड ईयर मैकेनिकल इंजीनियरिंग का स्टूडेंट हूँ। मैकेनिकल इंजीनियरिंग? हाँ, मैकेनिकल इंजीनियरिंग। नाइस यार। तो गाइस मैं इधर जीकी में फिर रहा था, तो मेरे साथ हैं अदीना। और अदीना, आप कुछ कहना चाहेंगी कि कैसा एक्सपीरियंस आपका जीकी में? एडवेंचर कौन से बैच की मतलब? और मैं 17 बात की हूँ और हॉस्टलाइट हूँ मुल्तान में। सबसे पहले हॉस्टलाइट हूँ, बहुत मुश्किल है हॉस्टलाइट लेना। अच्छा। होना तो सबसे बड़ी बात ये है कि बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कि जो घर में रहते हैं। तो मैं घर में रहता हूँ। हाँ, तो आई एम ब्लेस्ड। And I understand you've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel नाइस शाबाश। ब्यूटी भाई पीछे हो जा। शाबाश। No self-confidence, but you say the winner takes it all. तो स्टेबल कर। ओह जबरदस्त। जबरदस्त यार, जबरदस्त यार, नाइस नाइस। अभी इधर रोबो वॉर्स का इवेंट होने वाला है। सही फिर रोबो वॉर्स शुरू होने वाली है। तो मैं बहुत थक गया हूँ। इट्स टायरिंग। ब्लॉगिंग इज़ नेवर इजी। हम जो इसका नाम क्या है? बेबी। अभी हमारा रोबो वॉर के लिए बेबी जो है तैयार हो गया है और इंशाल्लाह हम जीतेंगे। तो गाइस सीन ये है कि अभी रोबो वॉर्स होने वाली है और हमारे हमजा आलम भाई भी उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो उम्मीद है कि वो जीत जाएंगे। उनकी स्ट्रेटजी थोड़ी डिफरेंट है और यूनिक है, और वो क्या है वो आप खुद ही देख लें। तो वैसे आपकी स्ट्रेटजी क्या है कि मतलब जो अटैक अगर आप करेंगे भी तो कैसे करेंगे? मतलब बैक से। ठीक है, बेस्ट है। We are going to run the baby in the ring. Bring, take, brings, yeah, stupid will, girl, I'm super real, lose the tooth and nail, try
हमारा ऑफिशियल डिनर हो रहा है जीकी के अंदर। ये आप देख सकते हैं ये अपने नोट चला रहे हैं, नोट चला रहे हैं। ये फिर ट्रेन शुरू होने वाली है यार। अंग्रेजी में कहते हैं कि आई लव यू, गुजराती माँ बोले तने प्रेम कर छू, और बंगाली में कहते हैं अमी तमाके भालोबाशी, और पंजाबी में कहते हैं तेरी तो हमें तेनू प्यार करना, तेरे बिन नहीं रहना, तेरे जइयो नहीं मिलनी हो साथी हो। दुनिया छोड़ा चाहे मुझको यूं, जैसे उनकी सारी की सारी दुनिया देखे रूप मेरा, कोई ना जाने बेचारी Aqui é tudo